अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नूर स्पेशल फूड में खुशामदीद कहते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन धुआं मसाला। इसके लिए हमें चाहिए होगा आधा किलो चिकन ले लीजिए। आप चाहें तो उसमें मटन या बीफ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चिकन ले लीजिए, एक से दो अदद प्याज ले लीजिए, टमाटर 4 अदद, थोड़ा सा पुदीना ले लीजिए, हरी मिर्च ले लीजिए, 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट ले लीजिए, 1 चम्मच काली मिर्च, नमक हस्बे जायका ले लीजिए, आधा कप दही ले लीजिए, नमक डाल दीजिए, काली मिर्च डाल दीजिए, आधा कप दही का उसमें शामिल कर दीजिए। इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे 10 से 15 मिनट के लिए रख दीजिए। अब हम इसका मसाला तैयार करेंगे। 1 चम्मच ज़ीरा ले लीजिए, साबुत धनिया, 1 चम्मच कुटी मिर्च। इन तमाम मसालों को इस तरह से मोटा मोटा पीस लीजिए। आइए अब हम इसका मसाला तैयार करते हैं। ऑयल को गरम कर लीजिए। अब हम इसमें प्याज को डालकर ब्राउन कर लेंगे। हमारे प्याज अच्छी तरह से ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें बाकी तमाम मसाले ऐड करेंगे। टमाटर डाल दीजिए, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दीजिए, तमाम चीज़ों को डालकर हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। अच्छी तरह से भून लीजिए इसे। जब ऑयल ऊपर आने लगेगा तो हम इसमें गोश्त शामिल कर देंगे। हमारा मसाला भून चुका है। अब हम इसमें गोश्त डाल देंगे। हरी मिर्च डाल दीजिए। अब हम इसे ढककर हल्की आंच पर गोश्त गलने तक छोड़ देंगे इसको इसी तरह से। हमारा गोश्त तैयार है। अब इसे हम धुआं देंगे। एक कटोरी में कोयला रख लीजिए, दहका कर कोयले को इस तरह से रख लीजिए। कोयले के ऊपर ऑयल डाल दीजिए। अब फौरन इसे ढक देंगे हम। 1 मिनट तक कोयले की धुनी दें और फिर इसको निकाल लीजिए। हरा धनिया और पुदीना डाल दीजिए ऊपर से। इसके बाद आप इसे अच्छी तरह से भून कर डिश में निकाल लीजिए। हमारा मज़ेदार सा चिकन धुआं मसाला तैयार है। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। फिर मिलते हैं नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।